जगन्नाथ बर्तमान शीत दिन आसला लोक मैंने पेली हेबे बहुत प्रकार ठंडा जातीय समस्या लोक मान बढ़ छोट छुआ मान ठंडा हम तापाई जो मैंने नवजात शिशु जन्म कर गोटे स्वतंत्र तेलर व्यवस्था आम कहूँ खांटी घणापेड़ा सोरिष तेल 50 ग्राम से 2 चामच कला जीरा 4 गोटी रसुण एवं मोड़ा छुई 2टी एकत्र पकईकरी फुटई दिंतु से तेलटी को रखु प्रत्येक दिन संध्या समय गोटे गोटे चामच ताकू पिला देहरे मालस करूँ जो मानकर पिला माने ठंडा जातीय समस्या अच्छा नवजात शिशु गाधेवाई टी कष्ट होती गोटे तेल कथा आम कहूँ खांटी 50 ग्राम नड़िया तेल रंधा नड़िया तेल खांटी श्रीकर्पूर ये खंडे गुंड कर पकातु से 2-4टी मोड़ा छुई पकातु से तेलटी को फुटई रखु फुटई मिश्रण करके रखु तेल को सबुदिन लगे पिला गाधे दिखाँ जो मानकर एथे पिला माने जो छोट छोट छुआ मोड़ी हुआ से जिनस भी जीव। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय मातारा।